हेलो फ्रेंड्स, मैं आपके सामने आज एक रेसिपी शो कर रही हूँ जिसमें ये अपन सरसों का तेल लेंगे। मेरे घर में तो इंजन ऑयल है, मैं वो यूज़ कर रही हूँ। आपके घर में जो भी सरसों तेल आप यूज़ कर सकते हैं। मैं अपने अंदाजे से हाफ लीटर ले रही हूँ। हाफ लीटर ले रही हूँ। इस तेल को अच्छे से बॉईल होने देंगे। इसमें हम थोड़ा सा, मैं घर पे हल्दी पीसा हुआ है, थोड़ा सा हम ये डालेंगे। थोड़ी सी इसमें करौंजी डालेंगे। थोड़ी सी इसमें हम अजवाइन डालेंगे। और ये थोड़ा सा लहसुन डालेंगे। ये जितना अच्छे से बॉईल होगा ना, तो इसमें ना ये तेल बनेगा। इसमें आपने छोटे बच्चों को, या कोई प्रेग्नेंट लेडी है, या किसी के भी पैर में दर्द है, या मोच आई हुई है, उसको आप अच्छे इसको लगा सकते हैं। इसको आप अच्छे से लगा सकते हैं। इसको अच्छे से बॉईल होने के बाद आप इसको छान लीजिए। ये प्रेगनेंसी में बच्चों को सर्दी जुकाम में उनकी नाभि में लगाइए, उनकी छाती में लगाइए, उनके पैरों में लगाइए। तो छान के आप इसको ना, जो अच्छे से बॉईल हो जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा तेल बॉईल होने के बाद इसका कलर ऐसा हो गया। ये थोड़ा सा गाढ़ा होने लग जाएगा और लहसुन का कलर चेंज हो गया। इसमें हमने जो भी मसाले डाले, इंग्रेडिएंट्स डाले हैं, करौंजी, अजवाइन, हल्दी, लहसुन, ये सब अच्छे से बॉईल हो जाएंगे। थोड़ा सा, जैसे ये पतला पतला है ना, थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाएगा। उसके बाद हम इसको ठंडा होने रख देंगे और उसको छान के हम भरने में रख देंगे। होप यू लाइक इट गाइज।